بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم محترم بزرگوں اور بھائیوں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے نسبت رکھنے والی ہر چیز ایک بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی امانت ہے۔ اس جلسے کا تعلق بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر سے ہے۔ یہ کوئی فنکشن یا جشن نہیں ہے، بلکہ بہت بڑی امانت ہے، بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ یہاں معلومات میں اضافے کی نیت سے آدمی نہ آئے۔ اس طرح کے جتنے بھی پروگرام ہیں وہ ہم سے ایک انقلابی تبدیلی چاہتے ہیں، تاکہ ہماری زندگیاں بہتر سے بہتر ہو جائیں۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس راستے پر ہمیں ڈالا تھا، اس راستے پر ہم صحیح طور پر قائم ہو جائیں اور گامزن ہو جائیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو دنیا کا حال تھا وہ ہم سب جانتے ہیں۔ دنیا تاریک تھی، دنیا جہنم کے کنارے پہنچ چکی تھی، انسان انسان کا دشمن تھا، اور تاریخ نے یہ بات لکھی ہے کہ انسانوں کا تکبر اس حد تک بڑھ چکا تھا، اور اس کے مقابلے میں انسانوں کی غلامی بھی اس پست ترین سطح تک پہنچ چکی تھی کہ بڑے بڑے امرا کھانا کھاتے تو روشنی کرنے کے لیے انسان کو جلایا جاتا تھا۔ ایک انسان جل رہا ہے اور اس کی روشنی میں لوگ کھانا کھا رہے ہیں۔ دنیا اس حد تک پست ہو چکی تھی، دنیا اس حد تک گر چکی تھی۔ ہاں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے مبعوث فرمایا، اور اس وقت کی منظر کشی اللہ تعالیٰ نے خود کھینچی ہے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پیغام، آپ کا مشن، آپ کی دعوت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات کیا تھیں، اور اللہ نے آپ کے ذریعے سے کون سا انقلابی کام لیا، اسے بھی اللہ رب العزت نے اپنے پاک کلام میں جو خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا جگہ جگہ بیان فرمایا ہے۔ اور اللہ کے اس مبارک کلام کی آیات کی روشنی میں ہم اپنا جائزہ لیں اور اپنے آپ کو دیکھیں کہ ہم اس امانت کو کہاں تک پورا کر رہے ہیں، اور اگر کمیاں پائی جا رہی ہیں جو خود ہماری اپنی پیدا کردہ ہیں، تو ان کمیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت نے طور پر یہ بات، وہ صحابی کہتے ہیں کہ پہلے پانی ان کو پلایا جائے، یہ قربانی کی محبت، یہ ایثار کی محبت، یہ ایک دوسرے پر قربان ہونے کی محبت، یہ پیغام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا۔ حضرت عمرو بن عبسہ رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے اولین دور میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا، ما انت، آپ کیا ہیں؟
आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं अल्लाह का रसूल हूँ। उन्होंने पूछा कि रसूल क्या होता है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अरसलनी अल्लाह, अल्लाह ने मुझे भेजा। उन्होंने पूछा कि कौन सा पैगाम देकर भेजा, पहली बात जो आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई अरसलनी बिसिलतिल अरहाम, अरसलनी बिसिलतिल अरहाम व कसरिल औसान व अन युहद अल्लाह वहदह औ कमा قال النبي صلى الله عليه وسلم, अल्लाह ने मुझे सिला रहमी के लिए भेजा है। इंसान सबसे पहले अपने रिश्तेदारों को देखता है, अपने गिर्दो पेश वो अपने रिश्तेदारों को देखता है रिश्तों को जोड़ने के लिए, इंसानों को इंसानों के साथ सही ताल्लुकात कायम करने के लिए। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया बुतों को तोड़ने के लिए और एक अल्लाह की इबादत करने के लिए और एक अल्लाह की इबादत करवाने के लिए। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मबऊस फरमाया हम अपने आप में देखें क्या हम वो नमूना पेश कर रहे हैं, क्या वाकई हम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के साथ हमारा मामला उस तरह का है जिस तरह का मामला आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा किराम के साथ फरमाया करते थे और जिस तरह का मामला हजरत सहाबा किराम का आपस में हुआ करता। इंसानियत का दर्द, इंसानों की मोहब्बत आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी मकाम पर अल्लाह ने पहुंचा दिया। इसके बावजूद रावी कहते हैं कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाइमल फिक्र मुतवासिल अल अहज़ान तवील सक लैसत लहू राहा, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा मुतफक्किर रहते, हमेशा गमगीन रहते, अक्सर व बेशतर खामोश रहते, किसी पल आपको चैन नहीं था। कौन सी आग लगी हुई थी, इंसानियत की आग थी, इंसानों को बचाने की फिक्र थी, जहन्नम से लोगों को आज़ाद करने की फिक्र थी, अल्लाह की तरफ से सबसे ऊंचा मकाम मिलने के बावजूद आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल तड़पता था, सुलगता था, सिर्फ मुसलमानों ही के लिए नहीं गैर मुस्लिमों के लिए भी। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, तुम्हारे पास खुद तुम्ही में से एक रसूल आया है, तुम्हारी हर मशक्क़त उनको दुश्वार है, उन पर गिरा गुजरती है, तुम्हारी हिदायत के बेपनाह व हरीस हैं। हिर्स का लफ्ज़ कुरान करीम में दो तीन जगहों पर, चार पांच जगहों ही पर आया है, उसमें दो तीन जगहों पर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आया है इन तहरिस अला हुदाहुम, अगर आप उनकी हिदायत के हरीस हैं तो अल्लाह ताला जिसे गुमराह करता है उसे हिदायत नहीं देता। अल्लाह ने अपना फैसला बयान फरमाया, उसके साथ साथ अल्लाह ने इस बात का भी ऐलान फरमाया आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानों के सबसे बढ़कर हरीस, उनकी हिदायत के, उनकी नजात के और उनके लिए जहन्नम से बचाव के और जन्नत में दाखिले के। अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, और अहले ईमान के साथ, ईमान वालों के साथ मुजस्सम रहमत हैं, सरापा शफ़क़त हैं। ये आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कैफियत बयान फरमाई, और उससे बढ़कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह बात इरशाद फरमाई वकुंतुम अला शफा हुफ्रतिन मिनन नार फअनक़ज़कुम मिन्हा, तुम जहन्नम के गड्ढे के किनारे पहुँच चुके थे, अल्लाह ने तुम्हें उससे महफूज फरमाया। किसके ज़रिए से महफूज फरमाया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से अल्लाह ने जहन्नम से बचाया। आज हम गौर करें हम में कितने ऐसे हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलीमा पढ़ते हैं और जहन्नम के काम करते हैं। रिश्वत आम हो चुकी है, उससे बढ़कर सूद आम हो चुका है, जिस सूद के ताल्लुक से कहा गया था कि इंसान अगर वो खा रहा है तो गोया अल्लाह से ऐलान जंग कर रहा है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐलान जंग कर रहा है। अगर तुम इस तरह का काम करते हो फअज़नु बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिह, अल्लाह से जंग का ऐलान करो, अल्लाह के रसूल के साथ जंग का ऐलान करो। हम के अल्लाह से जंग करके दुनियातों से कैसे मुतमत्ते हो सकते हैं, हमने अपने आप को आहिस्ता आहिस्ता उस मकाम तक पहुंचाना शुरू कर दिया है जिस मकाम से, जिस पस्तरीन मकाम से बचाने के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस फरमाए गए थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करने वाले, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे तरीके पर चलने वाले बनने की
की कोशिश कीजिए, अपने आप को बनाइए, आजिज और निकम्मा इंसान न बने। दुनिया के कामों के ताल्लुक से हम बड़े होशियार बनते हैं, दीन के कामों के ताल्लुक से सीरत पाक और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते पर चलने के ताल्लुक से बाद में सोचेंगे, गौर करेंगे, फिर उसके बाद में मौका मिला तो करेंगे। इस तरह की जो ज़हनियत है, इस ज़हनियत को ख़त्म कर दिया जाए। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं फरमाई हैं, उस दुआ के अंदर बारहा इसकी ताकीद फरमाई है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर दुआ उम्मत के लिए पैगाम भी है। रब्बी आइन्नी अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्न इबादतिक, परवरदिगार तू मेरी मदद फरमा अपना जिक्र करने पर, अपना शुक्र अदा करने पर और अपनी बेहतरीन इबादत करने पर। हमारी इबादतें बेहतर से बेहतर हों, जिस तरह हमारे मकानात बेहतर से बेहतर होते हैं, जिस तरह हमारी तिजारतें बेहतर से बेहतर होती हैं। हम सबसे बढ़कर अल्लाह की इबादत और अल्लाह की बंदगी करने वाले बने, और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, दुनिया की हर चीज़ को, हर जायज काम को, बल्कि मज़े लेने वाले काम तक को आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने से पहले दुनिया के तमाम काम हो रहे थे, हुकूमतें भी चल रही थी, तिजारतें भी हो रही थी, खेती बाड़ी भी हो रही थी, एक चीज़ नहीं हो रही थी, वो अल्लाह की इबादत थी। और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चीज़ के बारे में खुद अल्लाह के सामने फरियाद भी की। ग़ज़वे बदर का मौका था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सामने हाथ उठाए दुआ फरमा रहे थे, अल्लाहुम्म इन तुहलिक हाज़िहिल इसाबा ला तुअबदु फिल अर्ध, परवरदिगार आलम अगर इस मुट्ठी भर जमात को तूने हलाक कर दिया, दुनिया में सब कुछ होता रहेगा लेकिन तेरी इबादत नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, हर चीज़ को इबादत बना दिया, तिजारत इबादत बन गई, सोना इबादत बन गया, जागना इबादत बन गया, खाना खाना पानी पीना इबादत बन गया, हर चीज को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत बना दिया। यहां तक के जो फितरी तकाजा इंसान अपनी बीवी से पूरा करता है, उसे भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इबादत बनाया। अल्लाह की उस इबादत की तरफ आइए, नमाजों की तरफ आइए, रोजों की तरफ आइए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची और साफ सुथरी जिंदगी बसर करने का अज़्म कीजिए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्श कदम की पैरवी करने का वो अज़्म कीजिए जो अल्लाह के बंदे उस तरह का अज़्म करते हैं, अल्लाह की तरफ से रास्ते खोल दिए जाते हैं। सीरत का ये पैगाम इंसानियत का पैगाम है, इस्लाम का पैगाम है। अब बंदे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जुड़ जाएं और बंदे बंदों के साथ जुड़ जाएं। आखिरी वसीयत भी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी बात की इरशाद, उसी बात की फरमाई। रावी कहते हैं हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनकी पूरी ज़िंदगी आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजरी, वो फरमाते हैं कान वसीयत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलाह अस्सलाह वमा मलकत अयमानुकुम। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत, बाज अल्फाज ये हैं कि बार बार की वसीयत, और बाज अल्फाज ये हैं कि जाकनी के आलम की वसीयत, और बाज अल्फाज ये हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान कहते कहते थक गई, कि नमाजों का एहतराम, नमाजों का एहतिमाम करना और अपने खुद्दाम और बांदी और गुलामों के साथ बेहतर सलूक करना। गौर कीजिए इसके अंदर पूरी सीरत का पैगाम आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश फरमा दिया। बंदों का ताल्लुक अल्लाह से मजबूत तरीन हो, उसके लिए सबसे बड़ी बुनियाद नमाज है। बंदों का ताल्लुक बंदों से सबसे बेहतरीन होना चाहिए, उसके लिए सबसे बड़ी बुनियाद कमज़ोरों के साथ अच्छा सलूक है। कमज़ोरों के साथ जो अच्छा सलूक करता है उसके अंदर इंसानियत का दर्द होता है, और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करता है वो गोया अल्लाह वाला है। हम इंसानों से अपनी नफसानियत की बुनियाद पर नहीं जुड़ेंगे, हम अल्लाह की बुनियाद पर जुड़ेंगे। हम हैं ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए, हमारे सारे काम उसी के लिए वक्फ हो जाएं। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने उसी चीज़ की ताकीद फरमाई, और उसी ताकीदी कलिमात के ज़रिए से जो अल्लाह ने अपनी मुक़द्दस तरीन किताब में सब्त फरमाए हैं, हम अपनी बात को मुकम्मल करते हैं कि सीरत का पैगाम इसी तरह से लिया जाए। कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाय व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, कहिए ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना
सब अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए है। जो अल्लाह के लिए जिंदगी बसर करते हैं, जो कुर्बानी की जिंदगी बसर करते हैं, जो दूसरों के लिए जीते हैं, जो दूसरों के लिए तड़पते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको बुलंदतरीन मकाम तक पहुंचा देता है और उनकी जिंदगियां वो दुनिया के अंदर रहते हुए आखिरत के इंसान बनते हैं। अल्लाह ताला उसी तरह आखिरत का इंसान बनाए, हम अल्लाह के लिए जीने वाले, अल्लाह के लिए मरने वाले, अल्लाह के लिए रोने वाले, अल्लाह के लिए हंसने वाले, अल्लाह के लिए देने वाले, अल्लाह के लिए लेने वाले, हर काम अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए करने वाले बन जाएं। इंसानियत के दर्द के साथ वो इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत को सबसे बढ़कर महबूब होता है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी इसी के मुताबिक गुजरी। सबसे पहले नंबर पर ये बंदों को अल्लाह से जोड़ा जाए, दूसरे नंबर पर ये बंदों को बंदों से जोड़ा जाए। जो अल्लाह का बंदा इसका अज़्म करके जाएगा वो हकीकी मानों में सीरतुन नबी का पैगाम अख्ज़ करने वाला बनेगा। अल्लाह मुझे भी तौफीक नसीब फरमाएं, आप हजरात को भी तौफीक नसीब फरमाएं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।